appreciation. We have learned something about that while we were doing journal and basic transactions and basic entries. What was depreciation? What is the meaning of depreciation? Increase or decrease? Decrease. Reduction. Reduction in the value of a fixed asset. Reduction या फिर decrease in the value of a fixed asset. That is what is called as depreciation. Reduction या decrease in the value of a fixed asset. इसको कहा जाता है depreciation. Okay? Depreciation is like one of the expense of the business. Just like you pay salary, you pay rent, you pay commission, you pay interest, you pay for purchases, goods, you pay wages, okay? You pay carriage, freight. So, वैसे एक expense है depreciation, okay? तो why is this expense so much of important कि पूरा chapter dedicate कर लिया इसको? So, it is that important. बहुत important है practical point of view, okay? One of the expense, but very, very important expense. Very, very important expense of business. Depreciation. Okay. It is a reduction in the value of a fixed asset. Why will the value of a fixed asset decrease? Is it possible that the value of a fixed asset remains the same through the life until the end of the life? Is it possible? Aapne aaj ek computer kharida hai ya laptop kharida hai 50,000 rupees ka. You use it for say 5 years. And at the end of 5 years, will it be fetching again pura 50,000 rupees? Is that possible? Tell me. No, right? No. Sorry? Its value will decrease. Its value will decrease. Obviously, its value will decrease. None of the fixed assets are going to fetch the same value at the end of the life. Yes or no? So, there is going to be some reduction. Hone hi wala hai. Thoda use karo, zyada use karo, medium use karo, kitna bhi use karo. Wo depreciation to hone hi wala hai. So that reduction in the value of asset due to usage, that is only called as depreciation. Wohi usi ko depreciation bolte hain, jo usage ke wajah se value kam ho rahi hai. Koi bhi fixed asset le lo. Abhi dhyan dena, main ye term pe emphasize kar raha hu, fixed asset. What do you mean by fixed asset? What are fixed assets? Which remains in the business for a long period of time. More than 1 year. Like building, like plant, machinery, equipments, computer, air conditioner, motor car, delivery van, tools. So if they remain in business for a long period of time, they are going to reduce in value. That reduction in value is called as depreciation. Is that part clear? There is only one asset which generally does not decrease in the value. Ek hi asset hota hai jo value mein kam nahi hota hai. Wo hota hai land. Land, zameen. Okay? Ek fixed asset aisa hota hai, wo generally depreciate nahi hota hai. Ya to constant rehta hai, ya to generally badhta hai. Aisa mana gaya hai. बट आज के डेट्स में ऐसा भी देखा जाता है कि कई कई जगह पे अभी लैंड की वैल्यू भी कम हो रही है. ड्यू टू दिस कोरोना मेनी थिंग्स हैव शिफ्टेड ऑनलाइन. तो ऑफलाइन चीजें कम हो गई. तो जगह में कोई कमर्शियल जगह पे ऑफिस बनाने को रेडी नहीं है. तो ऑब्वियसली जमीन का भाव, वहां का लैंड का, प्रॉपर्टी का भाव कम हो रहा है. So it is possible that land also decreases in value, but general trend aisa dekha gaya hai ki over many years it doesn't depreciate. Either it remains constant or it increases in the value. Is that clear? So baki sab jitne bhi man made fixed assets hai, it goes without saying that they will reduce in value. All man made fixed assets will keep on reducing in the value. Like your furniture, building, equipments, plant, machine, computer, motor car, laptop, electric fittings, okay, any damn fixed asset. तो ये बात समझ में आई? Depreciation तो होना ही है, होने ही वाला है.
अब उसको रिकॉर्ड भी करना है बुक में, वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपेंस। और मैं इस पर बहुत बार बोल रहा हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेंस है। ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है? बिकॉज इज इट अ कैश एक्सपेंस और अ नॉन कैश एक्सपेंस? नॉन कैश एक्सपेंस। डेप्रिसिएशन इज नॉट अ कैश एक्सपेंस, इट इज अ नॉन कैश एक्सपेंस। डेप्रिसिएशन में आप कहीं किसी को देते हो, कोई कैश देते हो किसी को, आपका कंप्यूटर का वैल्यू कम हो गया, तो विल यू पे इट टू एनीवन? ले मेरा कंप्यूटर का वैल्यू कम हो गया 10,000 rupees, विल यू पे एनीवन? नो, you are not going to pay anyone. So you have to just record it in the book as a reduction in the value of your asset. So what is the basic journal entry for depreciation? Can you tell me? What is the journal entry for charging depreciation? Depreciation to fixed asset. Debit all expense and loss, depreciation ko debit karo to fixed asset account. Credit the asset. Why? Because cash is not going out, some asset is decreasing. Credit that asset, asset kam ho raha hai. Jo bhi asset ho, plant ho, machine ho, equipment ho, furniture ho, koi bhi asset ho, say 10,000 se kam ho gaya, to depreciation to that fixed asset 10,000. Correct? Ye jo charging hota hai, ye aapko books mein record karna bahut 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 hi zaruri hai. Very, very, very important. और बिजनेस क्या करते हैं, जो बड़े बड़े कंपनीज होते हैं, इसमें झोल कर देते हैं। समटाइम्स इफ दे वांट टू रिड्यूस द टैक्स लायबिलिटी, ये डेप्रिसिएशन का खर्चा ज्यादा बता देंगे, बिकॉज इट इज एन एक्सपेंस। और इसका गारंटी तो है नहीं कि आप कैश में पे कर रहे हो किसी को, ये तो आप अपने हिसाब से आपका एसेट कितना यूज हुआ उसके हिसाब से चार्ज करोगे। तो कोई फिक्स रेट तो दिया नहीं है कंपनीज एक्ट में, ना ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में, कि ये एसेट इतने ही रेट से डेप्रिशिएट होना चाहिए, ऐसा तो कुछ दिया नहीं है। तो ये कंपनी वाले ऐसा झोल करते हैं काफी बार, बिजनेस वाले ऐसा झोल करते हैं कि वो लोग क्या कर देते हैं, आपका डेप्रिसिएशन कभी ज्यादा चार्ज कर देंगे किसी एसेट पे, कभी किसी एसेट पे कम चार्ज कर देंगे। तो कभी खर्चा ज्यादा बताना है तो डेप्री ज्यादा दिखा देंगे, कभी खर्चा कम दिखाना है तो डेप्री कम दिखा देंगे, एंड दे विल प्ले विद द प्रॉफिट्स एंड thereby विद द टैक्सेस ऑफ द गवर्नमेंट। तो ये इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाता है कि ये नॉन कैश है और इसमें एग्जैक्ट अमाउंट ढूंढना इज अ डिफिकल्ट टास्क। डेप्रिसिएशन का एग्जैक्ट वैल्यू कभी भी मिलने का चांस बहुत कम होता है, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ढूंढना होता है। तो एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू होता है, इसके लिए कंपनी इसमें झोल कर देती है, बिजनेस इसमें झोल कर देते हैं, कभी कोई ज्यादा दिखा देता है जानबूझ, कम दिखा देता है, ज्यादा दिखाया खर्चा ज्यादा हो गया, खर्चा ज्यादा हो गया प्रॉफिट कम हो जाएगा तो टैक्स कम देना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? खर्चा कम दिखाया तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा, खर्चा बढ़ कम दिखाया प्रॉफिट विल इंक्रीज, भले ही टैक्स विल इंक्रीज लेकिन बाद में आप शेयर प्राइस को बूस्टअप कर सकते मार्केट में। सो बात समझ में आ रही है, डेप्रिसिएशन इतना इंपॉर्टेंट एक्सपेंस क्यों है? बिकॉज इसकी कभी एग्जैक्ट वैल्यू आप नहीं ढूंढ सकते, एक्यूरेट वैल्यू आप नहीं। आपको मैं सिंपल एग्जांपल देता हूं। आपने एयर कंडीशनर खरीदा है, ठीक है, आपने एयर कंडीशनर खरीदा है बिजनेस में, 50,000 का एयर कंडीशनर खरीदा जो 5 years चलेगा, आपको बोला गया है, आपने देखा हुआ है आजू बाजू मार्केट में ये 5 साल चलता है, 2 टन का एसी पूरा 8 घंटा डेली यूज करो ऑफिस में, 5 years चलेगा, 5 year के बाद ये 0 rupees हो जाएगा, स्क्रैप हो जाएगा, भंगार हो जाएगा, ठीक है, कुछ आएगा 1,000-2,000, वी आर अज्यूमिंग के स्क्रैप हो जाएगा 0 rupees। तो आप ऐसे सोच सकते हो कि हाँ, ये अगर 50,000 था, 5 year के ऊपर 0 हो गया है, तो ऑन एन एवरेज 10,000 से डिक्रीज हो रहा है हर साल। कैन आई से दैट एवरी ईयर इट इज डिक्रीजिंग बाय 10,000 rupees? आर यू अंडरस्टैंडिंग हितांशी? एवरी ईयर इट इज डिक्रीजिंग बाय 10,000 rupees, यस और नो? बट आर यू श्योर कि हर साल एग्जैक्ट 10,000 से ही कम हो रहा है? वुड एनीवन गिव यू अ गारंटी कि फर्स्ट ईयर के बाद एग्जैक्ट 10 तो 40,000 ही वैल्यू है, एग्जैक्ट 20 दो साल के बाद तो क्या 30,000 ही वैल्यू है, एग्जैक्ट 30 तो क्या 20,000 ही वैल्यू फेच होगी? इज देयर अ गारंटी? नो, दिस गारंटी इज नॉट पॉसिबल ओनली बिकॉज आप एक एस्टिमेटेड वैल्यू है, 50,000 का रिडक्शन है, आप सोच रहे हो 5 साल चलेगा, उसके हिसाब से यू आर चार्जिंग इक्वली, आप सोच रहे हो अप्रोक्सीमेशन।
आप किसी को पे थोड़ी कर रहे हो, आर यू पेइंग इट टू एनीवन, लाइक यू पे योर रेंट, लाइक यू पे योर सैलरी, लाइक यू पे योर इंटरेस्ट, दैट अमाउंट इज एग्जैक्ट. यू हैव द बिल, यू हैव द सामने वाला पार्टी का कैश ट्रांजेक्शन, यू हैव द बैंक रिसीट्स एंड एवरीथिंग. So this is always an approximation. This is always an approximation. Did you get the idea behind this depreciation? But is it possible ke ye ho hi na? Is it possible that any asset doesn't depreciate? Except for land obviously. Is it possible that any other asset will not depreciate? No. Is it possible? No. It is not possible. So ek cheez dimag mein fit karni hai ke depreciation to hoga hi. तो रिडक्शन ऑफ एसेट तो होने ही वाला है ड्यू टू यूजेज, डेफिनेटली होने वाला है. वो कितना होने वाला है, कैसे कैलकुलेट करना है, ये हम लोग लर्न करेंगे चैप्टर. तो उसको कैलकुलेट करना है, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ढूंढनी है और उसको रिकॉर्ड करना है. बात समझ आए? और जितना हो सके एक्यूरेट वैल्यू ढूंढने की ट्राई करनी है. ट्राई करनी है, मिलेगी नहीं, ट्राई करनी है. एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ढूंढ के आप उसको डेप्रिशिएट कर ही दो हमेशा. ओके, नहीं करोगे तो फिर लफड़ा होने वाला है, तो फिर टैक्स डिपार्टमेंट वगैरह सब चढ़ेंगे आप. ओके, तो ये एक्सपेंस नहीं है, ये एक्सपेंस नहीं दिखाया, या ओवर चार्ज किया या कम चार्ज किया, आगे स्क्रूटिनी में भी जाता है, झोल होते हैं वो बाद में पकड़े भी जाते हैं. ओके, सो लेट्स अंडरस्टैंड हाउ टू चार्ज, व्हाट टू चार्ज, व्हाट टू डू विद डेप्रिसिएशन. टेक आउट योर दिस टेक्स्ट बुक, क्लास टेक्स्ट बुक, पेज नंबर 75. या sir, is it possible that the asset is still in working condition after depreciation? Yes, that is also possible. We'll discuss that also. That is called as the physical life of asset, and there is something called as the economic life of the asset. It is possible. Because ye estimation hai. Estimation hai to tumne book mein to khatam kar diya uska value, lekin practically abhi bhi thoda kaam de raha hai, 2-4 mahina. Possible. Yes, it is possible. ऐसा भी हो सकता है तुमने सोचा था 5 साल चलेगा और 4.5 years में खत्म हो गया. That is also possible. Okay? Because it is an estimate. See, page number 75, meaning and definition of depreciation. Class textbook. The word depreciation is derived from the Latin word depretium. Can you see that? ये objectives में पूछा जाता है, याद रखना है. Latin word depretium, which means reduction. Every business concern acquires some fixed assets which are used in the business for its trading activities. These assets are purchased in the business with an intention of permanent use and not resale. What do you mean by this line? Are we going to sell the fixed asset immediately? No, is for business concern. It is for business use. You will manufacture the goods out of it, or you will use it for your office, furniture, building, okay, for your own usage. You don't sell it. So those are fixed assets, obviously. Working life of all fixed assets except land decreases with the passage of time. The value of these assets decreases every year. So reduction in the value of fixed assets due to wear and tear or actual use is called depreciation. Depreciation is defined as the shrinkage in the value of an asset due to wear and tear, passage of time, or obsolescence. Wear and tear matlab usage, passage of time matlab time beet gaya. और obsolescence. Obsolescence का मतलब पता है आपको? What is the meaning of obsolescence? When it becomes outdated. Outdated, out of technology. iPhone 7 जब आया था, that time it was some 65,000 rupees. फिर iPhone 8 आया, तो will iPhone 7 be of same price? It'll decrease, right? Or increase? जैसे जैसे न्यूअर वर्जन आते हैं, ओरिजिनल वर्जन का वैल्यू कीप्स ऑन डिक्रीजिंग, राइट? अभी मुझे एक बात बताओ, क्या आईफोन 8 के आने के वजह से आईफोन 7 में कोई चेंजेस हुआ था? नहीं, कम हो गया, ऐसे ही पड़ा था, लेकिन पढ़े पढ़े ही उसका वैल्यू कम हो गया. क्यों कम हो गया? बिकॉज द न्यूअर वर्जन एंटर्ड द मार्केट. सो दिस इज व्हाट इज ऑब्सोलेसेंस, आउट ऑफ टेक्नोलॉजी, आउटडेटेड. सो ऐसा भी हो सकता है कि कोई नए वैल्यू के एसेट्स आ जाए मार्केट में, बेटर एसेट्स आ जाए, जिसकी वजह से आपके एसेट का प्राइस कम हो जाए. एक्चुअली कम ना हुआ, लेकिन वो नए के
वजह से वो कम हो जाए, उसकी डिमांड कम हो जाए और प्राइस कम हो जाए, तो दैट रिडक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड एज डेप्रिसिएशन. दैट रिडक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड एज डेप्रिसिएशन. इज दैट क्लियर? तो जरूरी नहीं है कि आपके यूजेज के हिसाब से जो रिडक्शन हुआ वो डेप्रिसिएशन. सडन फॉल भी हो गया आपका मार्केट में नए वेरियंट्स के आने की वजह से, आउट ऑफ टेक्नोलॉजी की वजह से, वो भी डेप्रिसिएशन ही कहलाएगा. Understood? Sir, I have a doubt. Yeah. When we, like 10 years before, when people used to buy a house, it used to be probably of, I don't know, 1 lakh or something, but the value over the years, it's not decreased, it's always increased. So even flats or like houses, they also... That's what, no, that is property. That is land. Land, property, flat, either it remains constant or it increases in the value. What I am talking about is building part. That is the structure. That structure will depreciate, but the overall value, because of that property, it will increase. But that building, if there is a building standing somewhere, it will be there for 25 years, 30 years in good condition. Then either you need to renovate it properly, add some extra pillars, or ya phir 40, 50 years ho gaye to usko demolish karke naya banana padega. Right? So that building jo banaya hua hai na, construction value, that decreases na. But that property value will either appreciate or remain constant. There are two different elements, no? That construction part and that property value, the land part. Land generally appreciates or remains fixed, but that structure, man-made structure, obviously it won't last for 100 years, 200 years, right? It will go away after 40 years, 50 years. 40 years, 50 years ke baad, naya banana padega. So municipality mein bol diya hai, 50, 60 years ke baad, new construction karo. Got it? So that depreciates every year. Got that? Now come to the causes of depreciation. Next point. Causes of depreciation. Kyun hota hai ye depreciation? Dekhte hain. Normal and natural wear and tear. Normal and natural wear and tear ka matlab kya hua? Normal usage. Usage ke wajah se value kam ho gaya. That is called as depreciation. All of you got that? Then passage of time. Passage of time ke wajah se पड़े पड़े टाइम बीत गया, थोड़ा थोड़ा यूज हो रहा है. से फॉर एग्जाम्पल यू बाय अ कार, यू बाय अ मोटर कार, आपने 6 लाख रुपीज की कार खरीदी, आप उसको 10,000 किलोमीटर एनुअली चलाओगे तो भी डेप्रिशिएट होगा, या 1,000 किलोमीटर एनुअली चलाओगे तो भी डेप्रिशिएट तो होना ही है ना. विल यू गेट द सेम वैल्यू ऑफ कार इफ यू यूज इट लेसर? नो. ऑब्वियसली डेप्रिशिएशन थोड़ा कम होगा, लेकिन होगा तो सही, होने ही वाला है, क्योंकि वो कार पड़ा हुआ है 1 साल 2 साल 3 साल हो गया, ऑब्सोलेसेंस हो रहा है उसको, आउट ऑफ टेक्नोलॉजी जा रहा है, तो वो रिडक्शन तो होना ही है वेदर यू यूज इट हैवीली और कैजुअली. पासेज ऑफ टाइम इफेक्ट होने वाला है उसको. ऑब्सोलेसेंस वी सॉ जस्ट नाउ आउट ऑफ टेक्नोलॉजी. ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड दैट ऑब्सोलेसेंस मींस आउट ऑफ टेक्नोलॉजी चला जाने के वजह से, सडन वेरियंट्स आने की वजह से, न्यू वेरियंट्स इन द मार्केट. So obsolescence is also a reason of depreciation. Depletion, depletion is possible mainly in case of mines. You know what are mines? Bauxite mine, manganese ore mine, iron ore mines. Have you heard about them? From where the ores and minerals. Where the ores, ore deposits are there, and which you extract and then you make metals out of them, right? So in mines ke case mein, suppose I am a big miner. I am a big company. I am a big miner. I'm a mining ke business man. So what I'll do? I'll buy a mine from the government. Abhi government mere ko wo mine hai na, outright purchase mein nahi dega, lease pe dega, lease. Kyunki mine ki zameen meri nahi hoti hai, government ki hoti. Okay? So ek mine hai jisko maine lease pe liya 1 crore rupees for let us say 20 years. 20 years के लिए मैंने वो माइन 1 crore रुपीज में लिया है. 1 crore रुपीज, 1 crore रुपीज फॉर 20 years. इसका मतलब क्या हुआ? इसको लीज कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं. तो 1 crore रुपीज दैट इज ओनली फॉर 20 years. 20 years के बाद मेरे को वो जमीन वापस दे देने का गवर्नमेंट को. ओके okay? अभी उसका मैंने 1 crore क्यों दिया है? कुछ तो वैल्यू है ना उसके अंदर, माइन के अंदर मिनरल ओर्स है. So I will do the extraction for 20 years. मैं mineral और extract करूंगा और उसको sell करूंगा. I'll make profits. और 20 years के बाद वो सब ores खत्म हो जाएंगे. वो mine खाली हो जाएगा. खाली खम, कचरा, कबाड़ा. उसका almost value 0 rupees हो जाएगा at the end of 20 years. तो वो कचरा कबाड़ा जमीन जो बचा हुआ है, I'll return it to the government. Got it?
उसमें कुछ भी नहीं होने वाला है। वो शहर से भी बहुत दूर होते हैं, इंटीरियर्स में होते हैं, तो उनकी रियल एस्टेट वैल्यू भी नहीं होती है। नो वन इज गोइंग टू स्टे देयर, नो वन इज गोइंग टू डू बिजनेस ओवर देयर, एंड नथिंग ऑफ वैल्यू, इकोनॉमिक वैल्यू इज देयर इन दोज माइंस। इवन एग्रीकल्चर कांट बी डन बिकॉज ऑल दैट एक्सट्रैक्शन एंड ऑल इज एग्जॉस्टिंग द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल। सो 1 crore rupees मैंने क्यों दिया था, आप ऐसे सोचो, आपने जैसे मशीन लिया जिसमें से आप गुड्स प्रोड्यूस करोगे, तो 1 crore rupees का मशीन लिया, गुड्स प्रोड्यूस किया, फिर भंगार हो गया तो निकाल दिया। वैसे 1 crore rupees का माइन लिया, मिनरल और एक्सट्रैक्ट किया, भंगार हो गया, निकाल दिया। तो माइन कैसे डेप्रिशिएट हो रहा है आपका, एक्सट्रैक्शन के वजह से। मशीन कैसे डेप्रिशिएट होगा, यूज करने की वजह से। वो इन शॉर्ट रेंट पे ही हुआ ना, रेंट पे। लीज इज अ टाइप ऑफ रेंट, एग्जैक्टली, लीज इज अ टाइप। बट रेंट कैसा, आप मंथली पे करते हो ना, ये आप मंथली पे नहीं करो, आप एक साथ लमसम पे कर दो 1 crore फॉर 20 years, एंड दैट विल बिकम योर एसेट फॉर 20 years, एंड देन यू डेप्रिशिएट इट। वो डेप्रिशिएट क्यों होगा, क्योंकि उसमें से जितने ओर्स एक्सट्रैक्ट होते जाएंगे उतना वो रेड्यूस होते जाएगा वैल्यू में, और जब सब ओर्स एक्सट्रैक्ट हो जाएंगे, सब मिनरल एक्सट्रैक्ट हो जाएंगे, उसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? तो माइन इज लाइक अ मशीन ओनली, खाली मशीन में से आपने यूनिट्स प्रोड्यूस किया, कुछ तो गुड्स प्रोड्यूस किया, पैकेट्स, आइसक्रीम्स और मेडिसिन या ऐसा कुछ प्रोड्यूस किया, और माइंस में से आपने एक्सट्रैक्ट किया मिनरल्स, उसको बोलते हैं डेप्लीशन। जो माइन डेप्रिशिएट होता है, क्वेरीज डेप्रिशिएट होता है, दैट इज कॉल्ड एज डेप्लीशन, DEPLETION, डेप्लीशन बोलते हैं। इज दैट क्लियर? दैट वर्ड इज यूज फॉर मेनली माइंस और क्वेरीज। या व्हाट वाज द डाउट साइन? नहीं, नो डाउट दैट रेंट वाला ही। अंडरस्टूड? यहां तक समझ में आ रहा है सबको? कोई डाउट्स? पक्का? चलो बढ़ते हैं। नेचुरल कैलामिटीज एंड इंपेयरमेंट ऑफ एसेट, यू नो दैट इज, वो अभी रेयर चीज है लेकिन वो भी हो सकता है। ओके, बारिश वारिश हो गई, नेचुरल कैलामिटीज, कभी फ्लड्स आ गए, ओके, जिसके वजह से बारिश नॉर्मली होती रहती है, कभी उससे जंग लग जाता है एसेट्स को और वैल्यू तुम्हारी एसेट की कम हो जाएगी, या फ्लड्स वर्ड्स आ गए, पानी वानी भर गया एसेट्स में, कार में पानी भर गया, पार्किंग में पड़ी हुई थी, या मशीन्स में पानी भर गया, वहां से वैल्यू कम हो सकती है, ओके, खराब हो गए। Invention is like obsolescence, new assets invented, तो original asset का value कम हो गया, iPhone 8, iPhone 7। Market value is again similar to obsolescence, ये 3 points similar ही है, obsolescence, invention and market value, बाकी assets के market value बढ़ रहे हैं, new वाले के बढ़ रहे हैं, तो old वाले के automatically कम हो जाएंगे, got that? So main thing is what, usage, passage of time, normally, practically business में कौन से reasons होते हैं depreciation के, whole and sole reason होता है आपका usage, passage of time, और दूसरा होता है obsolescence, out of technology, usage and passage of time, these are the main reasons for depreciation, but that, now need and importance of depreciation, if you turn the page, you have need and importance of depreciation, page number 76, मिला। पहला तो हमने देखा कि डेप्रिसिएशन क्यों होता है, वो तो लॉजिकल है, होना ही है, यूज करोगे, टाइम जाएगा, टेक्नोलॉजी के वजह से होना ही है डेप्रिशिएट। अब डेप्रिसिएशन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों इसको रिकॉर्ड करना इतना जरूरी हो जाता है बिजनेस के लिए, तो सेम वही आपको रीजंस दिए हुए, नीड फॉर डेप्रिसिएशन। पहला तो ये भी लॉजिकल है, कॉमन सेंसिकल आइटम्स के, डेप्रिसिएशन इज एन एक्सपेंस। व्हेन वी डू बुक कीपिंग, व्हेन वी डू अकाउंटेंसी, अवर ऑब्जेक्टिव इज व्हाट, हमारा टारगेट क्या है, ट्रू एंड फेयर व्यू, बिजनेस में जो हो रहा है उसका ट्रू एंड फेयर पिक्चर प्रेडिक्ट करो, राइट, जैसा है वैसा दिखाओ, अच्छा है अच्छा दिखाओ, बुरा है बुरा दिखाओ। सो नीड में सबसे पहला नीड है कि शो योर ट्रू प्रॉफिट और लॉस। When you will be able to show your true profit or loss, correct profit or loss कब मिलेगा? When you charge all incomes properly and record all expenses properly, obviously. Profit loss कैसे मिलता है आपको? All incomes minus all expenses. The depreciation is one of the expense, obviously. So if you show it properly, record it correctly, so only you will get the correct profit. You will be able to compare it. You'll be able to tell others your business ka results and all. You'll be able to take a loan from bank based on your profits, right?
So this is possible only you record when you record all the incomes and all the expenses, which includes depreciation. Profit loss correct होना चाहिए, इसलिए depreciation जरूरी है. Number two, asset की value. अगर आपने furniture लाया है 1 lakh rupees का, उसकी life है 10 years, और आप हर साल उसको 1 lakh पर ही दिखा दे, would that show the correct value of your asset? Would that be right? Every year you are showing that asset at 1 lakh rupees. You are not decreasing only due to depreciation. You are not reducing the value. You are keeping it as it is at 1 lakh in the book. That is wrong, right? Will show a wrong value of your business. अभी कल उठ के अचीजा को अपना होटल किसी और को बेचना है, अपना बिजनेस बेचना है, तो वो तो अचीजा की बैलेंस शीट देखेगा. अब अचीजा की बैलेंस शीट में उसका फर्नीचर दिख रहा है 10 crore rupees का, लेकिन डेप्रिशिएट हो के बन गया 1 crore rupees का. तो सामने वाला पार्टी विल इट पे 10 crore? नो, इट विल गिव ओनली 1 crore, यस और नो? तो बैलेंस शीट में वो दिखाओगे तब 1 crore आएगा, नहीं तो फिर उसको ड्यू डेलिजेंस करना पड़ेगा, सेकेंड ड्यू डेलिजेंस करना पड़ेगा, आपके बिजनेस में आके फिजिकल वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, चेक करेगा एसेट को, फिर आपका ही नाम खराब होगा कि आप गलत चीजें दिखा रहे हो और उल्लू बना रहे हो लोगों को. तो जितना हो सके उतना ट्रू वैल्यू ऑफ एसेट्स आपको दिखाना है बुक्स में, झोल झपाटा नहीं करना है. ओके, जो करते हैं उनका नाम बाहर खराब हो जाता है, उनकी गुडविल खराब हो जाती है. तो बैलेंस शीट वैल्यू शुड रिफ्लेक्ट द ट्रू वैल्यू ऑफ एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ऑफ द बिजनेस. तो करेक्ट एसेट तभी दिख सकता है वैल्यू में जब आप उसमें करेक्ट डेप्रिसिएशन या जितना होता है डेप्रिसिएशन अप्रोक्सीमेट वैल्यू करके आप उसमें चार्ज करो, रिकॉर्ड करो, कम करो उसको. ओके, कम नहीं करोगे तो एसेट विल नॉट शो करेक्ट वैल्यू. थर्ड थिंग, व्हेनेवर यू चार्ज डेप्रिसिएशन, अभी 1 lakh का डेप्रिसिएशन, सॉरी 1 lakh का फर्नीचर है, 1 lakh का फर्नीचर है, पहले साल आपने यूज किया, आपने उसको 10,000 से डिक्रीज किया, अब हो गया 90,000. सेकेंड ईयर और 10,000 से डिक्रीज किया, अब हो गया 80,000. फिर और 10 से डिक्रीज किया, अभी 70,000 इन द थर्ड ईयर. ऐसे डिक्रीज कर करके लास्ट ईयर में 10,000 हो गया, फिर जीरो होने वाला है 1 साल बाद. तो आप फंड्स जमा कर सकते हो ना कि अभी हाँ ये फर्नीचर जीरो हो गया है, अभी मुझे नया फर्नीचर खरीदना चाहिए, करेक्ट? तो क्या आप 10th ईयर में डिसाइड करोगे कि मुझे अभी नया फर्नीचर के लिए 1 lakh rupees जमा करना चाहिए, कि यू विल स्टार्ट सेविंग थोड़ा थोड़ा फ्रॉम द बिगिनिंग, यू विल स्टार्ट सेविंग फ्रॉम द फर्स्ट डे इटसेल्फ, राइट? सो डेप्रिसिएशन आपको एक बैरोमीटर है, डेप्रिसिएशन आपका एक बैरोमीटर है, वो आपको बता रहा है कि हाँ देखो अभी एसेट का वैल्यू कम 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 हो रहा है, अभी सेविंग्स करते जाओ, क्योंकि तुरंत अभी 2-3 साल बाद न्यू एसेट्स आपको खरीदना पड़ेगा तो पैसे लगे. एक साथ इतना बड़ा वैल्यू लेके जाओगे इकट्ठा करने, तो इट्स अ डिफिकल्ट टास्क, राइट? यस और नो? सो थोड़ा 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 करके करोगे तो बिजनेस को झटका भी नहीं लगेगा और आराम से आप नया एसेट खरीद सकोगे. तो इट विल हेल्प यू इन सेविंग मनी, इट विल हेल्प यू इन द रिप्लेसमेंट ऑफ दैट एसेट, यस और नो? सो दीज आर द 3 main uses, बाकी 2 जो है वो एंसिलरी यूजेस है. द 3 main uses of charging depreciation: number 1, correct profit or loss; number 2, correct value of asset; number 3, accumulating funds for replacement of asset. वो आपको एक हिंट देते जाता है कि भैया अभी जमा करो, अभी नया एसेट खरीदने का बारी आ गया. आपको साइकिल मिली है बर्थडे पे गिफ्ट, आप साइकिल यूज कर रहे हो मस्त में, साइकिल आपने 3 साल यूज की, 4 साल यूज की, अभी वो बंगार होके जाने वाली है, तो आप अपनी पॉकेट मनी से ट्राई करोगे ना सेव करने का, आई वांट टू बाय अ न्यू साइकिल. सेम वे बिजनेस आल्सो सेव्स फ्रॉम इट्स प्रॉफिट्स व्हेन इट बाय, व्हेन इट इज सपोज्ड टू बाय न्यू एसेट. इज दैट क्लियर? सो 4th and 5th point आर एंसिलरी पॉइंट्स, एनेबल्स टू पे द करेक्ट टैक्सेस टू द गवर्नमेंट. ऑब्वियसली यू विल हैव द करेक्ट प्रॉफिट्स एंड लॉस, सो यू विल बी एबल टू पे द करेक्ट टैक्सेस. And वही asset replacement वाला ही point है. 3rd and 5th point are same. It helps to accumulate funds for the replacement of asset. 3 points are clear mainly. क्यों charge करना है depri? बैठा दिमाग में सबके. बोलो. Any doubt till this part? What is depreciation? Did you all understand what is depreciation? Reduction in the value of a fixed asset. अच्छा, will current asset depreciate in value?
Yes. What are current assets? Current assets are assets that are for the short period of time. It is generally 1 year or less. Now think, will they depreciate? Yes, because of coming of new technology. Cash is an example of current asset. Cash is an example of current asset. Yeah, fir goods are example of current asset. You will sell it in the very next year. Will you keep your goods or your cash for 10 years, 20 years, 8 years in the business? No. They'll be utilized in the very next accounting period or change the form in the next accounting period. So how will they depreciate? Depreciate kaun sa asset hoga? Jo एक साल से ज्यादा चलने वाला है बिजनेस में, एक साल से कम चलने वाला एसेट तो बिक जाएगा, नेक्स्ट ईयर ही एक्सपेंस में कन्वर्ट, पूरा का पूरा जा रहा है बिजनेस में से, खत्म ही हो रहा है, वो तो है ही नहीं एग्जिस्टेंस में, पूरा फॉर्म ही चेंज हो गया उसका. सो करंट एसेट्स नेवर डेप्रिशिएट, नेवर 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 एवर, ओनली एंड ओनली फिक्स्ड एसेट डेप्रिशिएट. इज दैट क्लियर? अभी ये डेप्रिसिएशन बोल रहा हूं, इसका मतलब क्या हुआ? डेप्रिशिएट जो कम हो रहा है वो एक्सपेंस कैसा हो रहा है? देखो, आपका ये प्रॉफिट लॉस है और आपका ये बैलेंस शीट, ठीक है. अब आप एक फर्नीचर खरीद के लाए, वो फर्नीचर एसेट में लिखोगे कि एक्सपेंस में? तो एसेट में 1 लाख का, क्योंकि वो लंबा चलेगा. लेकिन आपने सैलरी पे की है तो सैलरी कहाँ लिखोगे? तो लाइक योर एक्सपेंस सैलरी 10,000. सो बेसिकली ये पीएनएल वगैरह हम लोग बनाएंगे फाइनल अकाउंट्स में. बोलने का मतलब सैलरी आपने पे की तो एक्सपेंस दिखाओगे क्योंकि ये हर साल होने वाला है, बट फर्नीचर खरीद के लाए तो एसेट में दिखाओगे क्योंकि ये लॉन्ग टर्म चलने वाला है, करेक्ट. बट फर्नीचर यूज कितना हुआ ये साल में? फर्नीचर ये साल में समझो 10,000 rupees यूज हुआ, डेप्रिशिएट हुआ. तो आप क्या करोगे, यहां से डेप्रिसिएशन माइनस कर दोगे 10,000. अब फर्नीचर हो गया 90 का और डेप्रिसिएशन यहाँ पे दिखा दोगे प्रॉफिट्स एंड लॉस अकाउंट एज योर एक्सपेंस 10,000. तो बेसिकली जो 1 year का यूज किया ना वो ही एक्सपेंस है, बाकी जो बचा हुआ 90,000 है वो एसेट है. नेक्स्ट ईयर वापस 10,000 यूज करोगे वो एक्सपेंस बनेगा और बचा हुआ 70,000 एसेट बनेगा, 80,000 एसेट बनेगा. वापस 10,000 यूज करोगे वो एक्सपेंस बनेगा, बचा हुआ 70,000 एसेट बनेगा. ऐसे आप क्या कर रहे हो, आप फर्नीचर का 1 lakh rupees, फर्नीचर का 1 lakh rupees यू आर डिस्ट्रीब्यूटिंग ओवर 10 years इन द फॉर्म ऑफ एक्सपेंस. फर्नीचर 1 lakh rupees को आप टुकड़ा करके 10 साल के ऊपर एक्सपेंस में दिखा रहे हो, थोड़ा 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 थोड़ा. दैट इज व्हाट यू मीन बाय डेप्रिसिएशन रिडक्शन. व्हाई कांट यू शो फुल 1 lakh इन फर्स्ट ईयर एज एन एक्सपेंस? वुड दैट बी राइट? Can I show full 1 lakh of my furniture as an expense? Why? It can't be used so much within a year. It cannot be used so much, right? So, agar pura ka pura dikha do, to I'm violating that matching concept. Did you remember that matching concept? Match your incomes with your expense. Ek saal ka income, ek saal ka expense. So, income agar ek saal ka dikha rahe ho, to expense bhi ek hi saal ka dikhana hai. तो एसेट जितना यूज किया है वो एक ही साल यूज किया है, तो एक ही साल का डेप्रिसिएशन दिखाना है. यस और नो? कैन आई शो 2 years का डेप्रिसिएशन इन 1 year? कैन आई शो 4 years का डेप्रिसिएशन इन 1 year? नो, अगेन इट विल वायलेट द मैचिंग कंसेप्ट, यू वोंट बी एबल टू कंपेयर द प्रॉफिट्स. ओनली सिंगल सिंगल ईयर, जितना जितना यूज किया उतना एसेट कम करो एक्सपेंस में डालो, एसेट कम करो एक्सपेंस में. जब तक एसेट है तब तक कम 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 होते वो जीरो हो जाए, वो पूरा एक्सपेंस के फॉर्म में चला जाएगा बिजनेस. गॉट इट? फिर नया एसेट एंड द साइकिल कंटिन्यू. दिस इज व्हाट डू यू मीन बाय साइकिल ऑफ डेप्रिसिएशन, रिडक्शन इन द एसेट एंड एक्सपेंस, इट बिकम्स एन एक्सपेंस. बात समझ आई? यस, टेल मी. सो फॉर एन एसेट लाइक फर्नीचर, इफ यू आर गिविंग मनी फॉर रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस. नाउ कमिंग टू दैट पॉइंट, वी विल कम टू द डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डेप्रिसिएशन एंड डिस्कस इन दैट. See, what are the important characteristics of depreciation? ये कोई पूछता नहीं है, just for your understanding. Features of depreciation. Is it a cash expense or a non-cash expense? Non-cash. सबको पता है ये? Any doubt in that? Clear with that? Okay. Is it a gain or a loss for the business?
What is it? Loss. Expense. It's an expense, right? Asset value decreases. Cash ke jagah koi aur asset kam hoga. Loss for the business. Number three, just now she asked, repairs and maintenance. Aapko main example deta hun. Aap ghar pe air conditioner leke aaye. Okay? एयर कंडीशनर लेके आए 50,000 रुपए का, दो टन का एसी लेके आए, ठीक है? ऐसे आप बिजनेस में लाते हो, सब घर पे लाते हो, एसी सबके घर पे दिख रहा है यहाँ पे मेरे को। अभी एसी लेके आए 50,000 का, उसकी लाइफ है 5 years, लेटेस्ट से 5 साल की लाइफ है। हमें पता है 5 साल के एंड में ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा, स्क्रैप हो जाएगा, बंगार हो जाएगा। लेकिन आप हर 3-4 महीने में उसको सर्विस करवाते हो, अभी खराब हो गया तो रिपेयर करवाते हो, यस और नो? You do that, right? Service वाला guy comes, company से आता है या कोई service contract वाला बंदा आता है या repair करवाते हो कि नहीं करवाते हो? करवाते हो, सब लोग करवाते हैं, office वाले भी करवाते हैं। तो क्या repair और service अगर अच्छी करूं, बहुत अच्छी करूं, तो asset अमर हो जाएगा? Is it possible? अमर मतलब indefinite time तक चलता रहेगा, 100 साल तक चलता रहेगा मेरा air conditioner? Is it possible? No. No. It will still be finished in a span of 5 years. It will still be finished in the span of 5 years. आप कार खरीदते हो, उस कार को हर 3-6 महीने आप सर्विसिंग पे देते हो, तो does that mean that car will last for 50 years? No, the car will still last for 8-10 years. So what do you mean by servicing charges या repairs या मेंटेनेंस, ये जो भी खर्चे हैं ये आपको करने ही है, ये तो होने ही वाले हैं, कोई भी फिक्स्ड एसेट पे होने वाले हैं, बट इन खर्चों से एसेट की लाइफ बढ़ने वाली नहीं है या डेप्रिसिएशन का खर्चा कम नहीं होने वाला, वो तो आपके एसेट की लाइफ मेंटेन करने के लिए, मेंटेन करने के लिए। आर यू गेटिंग दैट? जितना एसेट का लाइफ है उसको टिकाने के लिए ये सब खर्चे होते हैं, उसकी लाइफ एक्सटेंड नहीं होती है इन एक्सपेंसेस। सो ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर, डेप्रिसिएशन इज डिफरेंट फ्रॉम मेंटेनेंस और सर्विस चार्जेस। मेंटेनेंस, रिपेयर, सर्विस, ये मीटर तो चालू ही रहेगा, ये खर्चा तो हो ही रहा है। ये आपका कैश जा रहा है बिजनेस में खर्चों के लिए। Still that asset will depreciate, और जैसे हो रहा है वैसे ही depreciate होने वाला, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। समझ में आया? So keep that in mind that repairs and maintenance करने से depreciation कम हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो time जा रहा है, use हो रहा है, नए नए variants आएंगे market में, ज्यादा उसको effect पड़ने वाला नहीं है, उसका depreciation का meter वैसे का वैसा चालू ही रहने वाला। बात समझ आई? तो आपके बिजनेस में दो अलग खर्चे हो जाते हैं फिक्स्ड एसेट पे। कभी भी कोई फिक्स्ड एसेट लेके आते हो तो दो खर्चे हो रहे हैं, एक तो फिक्स्ड एसेट की वैल्यू कम हो रही है डेप्रिसिएशन, और दूसरा उस पर रिपेयर्स, रिन्यूअल्स एंड मेंटेनेंस हो रहा है, वो दूसरा खर्चा है। बात समझ आई? कीप दैट इन माइंड। दैट ब्रिंग्स अस टू एन आयरनी ऑफ बाइंग अ कार और गोइंग बाय ओला और उबर। यू टेल मी, बाइंग अ कार 10 साल का विजन में, if you buy a car 10 years, okay, if you buy a car and use it for 10 years, wo sasta padta hai ki 10 years tak ola uber kiya to wo sasta padta hai? What do you think? Buying a car. Buy. Kya lagta hai aapko, for a span of 10 years if you buy a car, would that be cost efficient, खर्चा कम करेगा, या फिर बाइंग एन ओला और उबर? बाइंग एन ओला क्या, सॉरी, हायरिंग एन ओला उबर फॉर 10 इयर्स? ओला विल डू अ सिंपल, विल डू अ सिंपल कैलकुलेशन। लेट्स से यू बाय अ कार। कौन सा कार खरीदना है? 6-7 लाख का सेडान खरीदते हैं, ओला उबर वाला फैसिलिटी देता है वो, राइट? तो 7 लाख रुपीज का आपने गाड़ी, अच्छा रखो, 10 लाख का रखता हूँ, 10 लाख चलेगा सर? हेक्टर? अरे बस यार, अभी इतने में तो देख लो पहले, बाद में हेक्टर पे जाते हैं। मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, तो फिर आपका दिमाग ही ब्लास्ट कर देगा कॉस्ट कैलकुलेशन। 10 लाख रुपीज इज द वैल्यू ऑफ कार, समझो, ठीक है?
अब 10 लाख रुपीस तो आपने दे दिया अभी के अभी, ओके वो गया आपका पैसा। अब उसपे आप चलाओगे तो आपको पेट्रोल या डीजल का एक्सपेंस करना पड़ता है, यस और नो? पेट्रोल डालना पड़ेगा ना, ऐसे तो नहीं चलेगी गाड़ी। तो पेट्रोल का माइलेज क्या होगा, ये 10 लाख वाली गाड़ी आई थिंक 10 किलोमीटर्स की एवरेज देती है आजकल, 10 किलोमीटर्स पर लीटर। पर लीटर वैल्यू ऑफ पेट्रोल इज लाइक 80 रुपीज, करेक्ट? यू नो दैट 80 रुपीज इज द वैल्यू पर लीटर। और एक लीटर में कितनी चलती है, 10 किलोमीटर्स चलती है। तो एक लीटर में 10 किलोमीटर्स मतलब कैन आई से कॉस्ट ऑफ रनिंग द कार इज 8 रुपीज पर किलोमीटर। डिड यू गेट दिस सिंपल कैलकुलेशन? 10 किलोमीटर चलेगा 80 रुपीज का पेट्रोल बर्न्ड, गॉन, वापस 80 रुपीज का रिफिल करवा, तो 8 रुपीज पर किलोमीटर होगा ना, यस और नो? साल का समझो यू रन दिस कार फॉर 5000 किलोमीटर्स, एवरेज रन ले रहा हूं मैं, रोज का 10-15 किलोमीटर्स, रोज का 10-15 किलोमीटर्स किया तो साल का 5000 किलोमीटर्स हो जाएगा आपका। तो कितने का पेट्रोल जाएगा आपका, 5000 × 8, 40,000। यहां तक समझ में आया? 15 किलोमीटर पर डे अगर आप चलाओगे गाड़ी, 15 किलोमीटर मतलब घाटकोपर टू दादर एंड बैक, बराबर है? तो 40,000 रुपीज का एडिशनल पेट्रोल का खर्चा होने वाला है आपका, यस और नो? ये 10 लाख तो गया, ऊपर 40,000 का एनुअल एक्सपेंस ऑफ पेट्रोल। अच्छा, कार ली है तो सर्विस भी करवानी पड़ेगी आपको हर 3 महीने, सर्विसिंग चार्ज, यस और नो? हेलो, यू हैव टू डू दैट। सर्विस एक्सपेंसेस ये गाड़ी का, 10 लाख की गाड़ी का, आर अराउंड 10-15,000 पर सर्विस, 10,000 पकड़ के चलते हैं, 10,000 रुपीज पर सर्विस यू नीड टू गिव एवरी क्वार्टर। So 10,000 every quarter, so 10,000 × 4 will give you 40,000 rupees of servicing charges, yes or no? कोई कोई कार सर्विसिंग फ्री दे देती है, हम लोग अपना सर्विस कॉस्ट में ले लेते हैं। ये 40,000 आपका सर्विसिंग में गया, but then you have to pay, obviously 1 or 2 years they give you free, or 3 years they give you free, उसके बाद तो आपको करना ही है। रिपेयर मेंटेनेंस तो मैंने लिया नहीं है, कुछ ठोक वेक दिया, कुछ स्क्रैच आया, कुछ हेडलाइट तोड़ा, वो सब तो मैं चलो इसके अंदर सर्विस में डाल लेते हैं, सब मिला के खर्चा ऑन एन एवरेज 40,000 का खर्चा हो रहा है। कभी बड़ा ठोका तो बड़ा खर्चा पड़ेगा आपको, है कि नहीं? डेंट वेंट। अच्छा, जब आप कार लेते हो तब आपको कार इंश्योरेंस कंपल्सरी होता है, यू नो दैट? व्हीकल इंश्योरेंस एंड थर्ड पार्टी इंश्योरेंस इज कंपल्सरी इफ यू बाय अ कार। So you need to pay for vehicle and third party insurance, उसका premium pay करना है। उसका premium होता है साल का around 8-10,000 for this car, सब मिला के third party and all, okay? तो 8-10,000 का हम लोग round figure ले लेते हैं, 10,000 rupees का insurance, okay? बात समझ आई? और समझो आपने driver रखा, क्योंकि Ola Uber में आपको driver मिलता है, आपको गाड़ी चलाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो सपोज आपने एक ड्राइवर रखा, तो ड्राइवर की सैलरी कितनी होगी, अराउंड समझो 8,000 रुपीज अ मंथ, तो मंथली 8,000 तो देना पड़ेगा, उससे कम में तो कोई चलाएगा नहीं आपकी गाड़ी, यस और नो? सो अगर ड्राइवर रखा तो चलो, बाद में आपको ड्राइव करना है तो आपकी मर्जी, लोनावला जाना है तो, बट अगर आपने ड्राइवर रखा तो 8,000 रुपीज, तो 12 × 8, 96,000 अप्रोक्स, 1 लाख रुपीज पर ईयर। तो टोटल मिलाओगे तो 40,000 पर ईयर का पेट्रोल, 40,000 का सर्विस, 10,000 का इंश्योरेंस और 1 लाख का ड्राइवर एक्सपेंस, टोटल कितना होता है, 1,90,000 रुपीज आपका जा रहा है, पर ईयर जा रहा है। हेलो, आर यू ऑल विथ मी? पर ईयर 90,000 रुपीज जा रहा है कि नहीं जा रहा है, 1,90,000, सॉरी। हेलो, Yes. चलो मैं अपने तसल्ली के लिए, अगर सबको
कम कम कर दूं, सब खर्चों को कम कम कर दूं, मैंने तो रीजनेबल खर्चा लिया है, चलो और थोड़ा कम करते हैं, ड्राइवर से नेगोशिएट कर लेंगे, सर्विसिंग का थोड़ी 3 महीने नहीं करवाएंगे, फिर करवानी पड़ती है, फिर आपका इंश्योरेंस का थोड़ा खर्चा कम करूं, इसमें से मैं 30-40 हजार रुपए उड़ा देता हूँ, 150,000 रुपीज भी लेता हूँ, इससे तो ज्यादा ही होंगे, आई एम टेकिंग ऑन द लोअर एंड, कार खरीदने के बाद 150,000 तो खर्चा हो ही रहा है आपका पर ईयर, करेक्ट? आर यू ऑल विथ मी? नाउ लेट्स सी द ओला और उबर, ओला और उबर, ओला और उबर में विल यू पे दिस 10 लाख अपफ्रंट, इसी को आप दोगे 10 लाख रुपए? नो, गो ऑन, चलो, विल यू पे पेट्रोल डीजल का एक्सपेंस? नो, चलो ये भी गॉन, विल यू पे सर्विसिंग चार्जेस फॉर ओला उबर? नो, दिस इज ऑल्सो, विल यू पे इंश्योरेंस फॉर ओला उबर? अच्छा चलो ये भी गया, विल यू पे ड्राइवर एक्सपेंस फॉर 1 लाख फॉर ओला उबर एवरी ईयर? नहीं ना, तुम्हारा तो ड्राइवर नहीं है ना, ऑब्वियसली दोगे क्या? नहीं, चलो ये भी गया, तो आपका ये 1.5 लाख रुपया भी बच गया, तो आप क्या पे करते हो? आप हायर चार्जेस पे करते हो ओला उबर के, टैक्सी का भाड़ा ही पे करते हो आप खाली, करेक्ट? एवरी डे सेम 15 किलोमीटर हम लोग ड्राइव कर रहे हैं, कितना? 15 किलोमीटर्स वी आर ड्राइविंग, 15 किलोमीटर्स, ओके, 15 किलोमीटर्स वी आर ड्राइविंग नाउ, और ओला उबर अगर आप ऑनलाइन चेक करो 15 किलोमीटर का, आई थिंक इट इज समवेयर अराउंड 300 रुपीज, आई एम टेकिंग ऑन द हायर साइड, अगर आपको यहाँ से दादर माटुंगा या वर्ली जाना है सपोज, तो 300 रुपीज हो जाता है ना, 350, तो लेट अस टेक 500 रुपीज, करेक्ट? लेट अस टेक 500 रुपीज, Let us take 400 rupees. आपका ओला उबर में हुआ, 400 रुपीज हुआ, अब 400 रुपीज पर डे ये आपका जा रहा है इन भाड़ा, ओला और उबर का 15 किलोमीटर, सेम रेंज लिया है मैंने 15 किलोमीटर, उधर गाड़ी का भी और इसका भी, तो 400 रुपीज जा रहा है आपका ओला उबर में फॉर हाउ मेनी डेज? 365 days, 365 into 4 करोगे तो आई थिंक अप्रोक्सीमेटली यू गेट 1,40,000 रुपीज, इज दैट राइट? 1,40,000 रुपीज का भाड़ा जा रहा है आपका, और गाड़ी में कितना जा रहा था आपका? 1,50,000, 1,90,000 था, मैंने 1,50,000 बनाया, वो तो जा रहा था 1,90,000 और मैंने क्या किया 1,50,000 किया, फिर भी उससे कम हो रहा है यहाँ पे 1,40,000 हो रहा है, चलो अप्रोक्सीमेटली इक्वल समझो, 1,50,000 भी समझो, इक्वल भी होने दो, ये 10 लाख बचे तो कितना सेविंग हुआ गाड़ी और ओला उबर के बीच में? 10 लाख रुपीज का, विच वन इज बेटर और चीपर? ओला उबर, मैथ सर, कार का पार्किंग चार्जेस अलग, पार्किंग चार्जेस तो लिया नहीं है बिल्डिंग में, फिर ऑफिस में, हर जगह पार्किंग चार्जेस, क्लीनिंग चार्जेस, धोने का चार्जेस रोज हर महीने देते हो, हर दिन 50-100 रुपीज यू पे फॉर वॉशिंग द कार, और पार्किंग चार्जेस वो पड़ा है उसका चार्ज, कहीं थिएटर वेटर में पार्क करने गए, मॉल वॉल में पार्क करने गए, ब्रेक डाउन, वो तो सब कुछ कंसिडर नहीं किया, ओके, नथिंग आई कंसिडर, ओके, और फिर उसके ऊपर सेफ्टी का कंसर्न, द मेंटल टेंशन, वो तो वो सब अलग ही चीज है, आपको रात में सोए हो, गाड़ी किधर पार्क की है, किधर कौन आएगा खराब करके जाएगा, चोरी वोरी तो नहीं हो जाएगा, ऑल दोस थिंग्स तो आई हैव नॉट कंसिडर्ड ओनली, सो दीज आर ओनली द इकोनॉमिक बैरोमीटर्स, इकोनॉमिक वैल्यूज विच आई हैव टेकन, और वो भी कार का मैंने बहुत कम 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 करके लिया, ओला उबर का फिर भी 350 का 400 लिया ऑन द हायर साइड, Still, your Ola Uber are cheaper than car. Yes or no? 10 lakh rupees extra bach jata hai. Aur ek sabse important cost. Agar mere paas 10 lakh rupees hai aaj aur main gaadi nahi liya aur main Ola Uber use kar raha hu, to mere 10 lakh bach gaye. Us 10 lakh ko I can put it in bank and earn interest.
सो एवरी ईयर इन अ बैंक ऑल्सो एफडी में भी डाल दो तो 50,000 रुपीज का मेरे को इंटरेस्ट मिलता है फ्रॉम 10 लाख रुपीज इन द फिक्स डिपॉजिट. तो मेरा 50,000 रुपए का बचत हो रहा है, मतलब खाली खर्चा 90,000 होएगा यहाँ पे. 50,000 तो मेरे को बैंक से इंटरेस्ट आ जाएगा. सो ओनली 90,000 रुपीज आई स्पेंड इन ओला ऊबर. सो व्हाई डू पीपल बाय कार्स? एक्स्ट्रा मनी. व्हाट एक्स्ट्रा मनी? तो क्या डुबाने का कंफर्ट लेवल. कंफर्ट तो ओला ऊबर हाँ एक बोल सकते हैं. कंफर्ट फ्लेक्सिबिलिटी खुद का स्टेटस. कंफर्ट इज स्टिल सेकेंडरी. कंफर्ट इज ऑलमोस्ट द सेम. जस्ट नीड टू वेट फॉर अ कपल ऑफ मिनट्स आफ्टर बुकिंग इट ऑन द ऐप. दैट इज द डिफरेंस ऑफ कंफर्ट. खाली फ्लेक्सिबिलिटी आप एक दो मिनट बचा लोगे, पांच मिनट बचा लोगे. बट मोर इम्पोर्टेंटली स्टेटस. स्टेटस इज द अल्टीमेट थिंग व्हाई पीपल बाय कार्स और एक्सपेंसिव कार्स. Long run, they don't think about. Exactly. That is another problem. People think always short term. एकदम short vision से सोचते हैं. They don't think long. 10 साल के vision से कोई नहीं सोचता है. They think only short. हाँ, अरे एक दिन का 400 रुपया और पेट्रोल का क्या? एक दिन का खाली 200 या कितना हुआ अपना 8 रुपीज पर किलोमीटर. तो एक दिन का कितना हुआ 300 रुपीज और ओला उबर 400 रुपया, 100 रुपया बच रहा है. चलो अच्छा बात. लॉन्ग रन में रोज बचत होगी. अरे बचत नहीं होगा, भोपाड़ा हो जाएगा, खड्डा हो जाएगा बड़ा. सो मेन थिंग इज स्टेटस एंड शॉर्ट विजन. दोज आर थिंकिंग अबाउट मनी सेविंग वो तो सेंस ही नहीं बनता है. दैट इज शॉर्ट विजन. बट अदरवाइज इट इज स्टेटस. ओके, मेजोरिटी ऑफ द एक्सपेंसेस आर ड्यू टू स्टेटस. सो नेवर फॉल इन टू दैट स्टेटस ट्रैप. नेवर एवर कीप दैट इन माइंड. इट इज वेरी डिफिकल्ट टू स्टे अवे फ्रॉम द स्टेटस. बट यू बिल्ड योर स्टेटस बाय डेवलपिंग योर इंटेलेक्चुअल्स. आपका दिमाग इंटेलेक्चुअल डेवलप करके आपका स्टेटस बढ़ा. यू नो वॉरेन बफेट, वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड, $83 billion नेटवर्थ. आई रेड इट इन दिस मॉर्निंग कोइंसिडेंटली. आई जस्ट शेयर हिज आर्टिकल अबाउट हिज कार. ही वॉज ड्राइविंग अ नॉर्मल 20 लाख रुपीज का. अमेरिका में थोड़ा गाड़ी महंगा रहता है, उधर 50-60-70 lakh का एवरेज अच्छा एक्सपेंसिव कार रहता है. तो एवरेज पीपल यूज 15-20 lakh का गाड़ी. तो ही वॉज यूजिंग 2006 से 2014 तक वही 20 lakh का गाड़ी. ही कुड हैव बॉट अ पोर्शे और अ मर्सिडीज और अ बीएमडब्ल्यू और अ लैम्बोर्गिनी गलार्डो, द एक्सपेंसिव मोस्ट एक्सपेंसिव कार ऑफ द वर्ल्ड. 10 CR का भी खरीद सकता था. बट ही स्टिल प्रेफर्ड टू बाय That 8 years he used 20 lakh का गाड़ी normal. और वो भी उसका बेटी ने उसको बोला 8 साल बाद के पापा अभी नवा गाड़ी खरीदो, अपना नाक कट जाएगा, इज्जत कम हो रहा है बाहर मार्केट में, प्लीज इतना पुराना गाड़ी हो गया. तब जाके उसने दूसरा लिया और उसी का वेरियंट लिया, 1-2 lakh रुपया एक्स्ट्रा दे. कुछ एक्सपेंसिव गाड़ी नहीं. तो वो भले ही मॉनिटरी, ही हैज डोनेटेड अराउंड 50-60% ऑफ हिज वेल्थ टू चैरिटी. $40-50 billion he has donated to charity. Same is with Bill Gates. You know Bill Gates? Richest man of the world for 20 years, 2 decades. उसने अपना 3 बच्चा लोग के लिए कितना पैसा छोड़ा है मालूम है विल में? $10 million each, 80 crore रुपीज बस. खुद के पास कितना है? 5 लाख करोड़. 80 करोड़ दिया है अपने बच्चों को, बाकी सब charity. बिल एंड मेलिंडा गेट्स, मेलिंडा उसकी वाइफ का नाम है, बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन को 90% ऑफ द वेल्थ हैज बीन डोनेटेड एज चैरिटी. वंस यू अर्न, वंस यू स्टार्ट अर्निंग, यू विल कम टू नो दैट मनी इज रिक्वायर्ड ओनली अप टू अ सर्टेन लिमिट. आपका बेसिक रिक्वायरमेंट्स खत्म हो जाए उसके लिए ही जरूरत है पैसा. उसके ऊपर तो सब दिमाग का दही वड़ा. इट्स ऑल अबाउट स्टेटस. एंड वंस यू फॉल इन दैट स्टेटस ट्रैप, there is nothing, no way of coming out. It's always increasing the line. आप अभी सिविक लोगे, फिर आपको चाहिए मर्सिडीज, मर्सिडीज लोगे ऑडी चाहिए, ऑडी लोगे बीएमडब्ल्यू चाहिए, बीएमडब्ल्यू लोगे और रोल्स रॉयस, फिर लैम्बोर्गिनी हैंडल, फिर 2 लैम्बोर्गिनी, 3 लैम्बोर्गिनी, फिर हेलीकॉप्टर, फिर एयरप्लेन, प्राइवेट जेट, सब. दैट लिस्ट इज नेवर एंड. इट्स लाइक दैट. ओके, सो आई जस्ट शेयर अ आर्टिकल ऑफ वॉरेन बफेट.
बाकी कॉस्ट वाइज कभी कुछ फायदा नहीं होने वाला है, ये फायदा एक जन का होएगा, वो कार बेचने वाली कंपनी का, ओके, और किसका नहीं होने वाला है, याद है। But sir, in spite of all this, the sale of private vehicles has increased so much in 2020. Because 95, I'm not talking about 90%, 95%, 98% of the people, they can't stay away. FOMO, suna hai FOMO, fear of missing out. That FOMO is there with 95 to 98% of the people. Neighbor ne gaadi liya to hu kem pachad rahi gyo. Aaye motti gaadi li di to hu kem pachad rahi gyo. Aaye athli li di to hu kem. To us status mein it is very difficult to stay out of that status barrier. Very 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 difficult. Only a handful of people, you can count it on your fingertips, who are able to do this such things in the world. Out of 100 people it's like 2 to 3 people. World mein 800 crore log hai. 800 करोड़ लोग में से 2% टू 3% 16, 20, 30 करोड़ उसमें भी richest rich में से पैसा नहीं और नहीं लिया तो अलग बात है, लेकिन rich people में से only few 2-3% people, 4% people are able to maintain. बाकी सब fall in the trap and fall in the sub. So you will also fall. I'm not telling that you won't fall, but you should keep that thing in the back of your head. Read about these people. Okay, try to gain some wisdom. बड़े आगे नेक्स्ट वन, फैक्टर्स टू बी कंज्यूम्ड व्हाइल चार्जिंग डेप्रिसिएशन. फैक्टर्स टू बी कंज्यूम्ड व्हाइल चार्जिंग डेप्रिसिएशन, कंसीडर, कंज्यूम क्या, कंसीडर. अभी तक हमने क्या देखा, डेप्रिसिएशन इज द रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ फिक्स्ड एसेट, यस और नो. घर पे पापा मम्मी को चिल्लाना मत, गाड़ी वाड़ी निकालेंगे, बोलेंगे सर ने बोला गाड़ी निकाल दो. ओके, यूज इट. People like it, obviously liking usage, ये भी चीज है. देर इज अनदर कैलकुलेशन फॉर पर्सनल हाउस एंड ऐसा हर एक चीज, हर एक चीज. When you rent a thing, it is always cheaper as compared to owning a thing. Owning has got another consideration apart from economic value. आपका emotion होता है, emotional value होता है, status होता है, luxury का pride होता है, ego satisfaction होता है. All these things are mainly related to your high expenses. Coming to depreciation. Depreciation is the reduction in the value of a fixed asset. Okay. Reasons हमने देखा क्यों क्यों होता है. Obsolescence, usage, passage of time, होने वाला depreciation. और उसके बाद हमने देखा कि क्यों जरूरी है डेप्रिसिएशन चार्ज करना. व्हाई डू वी नीड टू चार्ज, बिकॉज ऑफ करेक्ट प्रॉफिट्स, करेक्ट वैल्यू ऑफ एसेट्स, रिप्लेसमेंट ऑफ एसेट, राइट. ये सब हमें रीजन पता चले. फीचर्स हमने देखे, दीज आर द फीचर्स. इट्स अ नॉन कैश एक्सपेंस, लॉस और एक्सपेंस टू द बिजनेस, एंड डेप्रिसिएशन इज डिफरेंट फ्रॉम रिपेयर्स और मेंटेनेंस. ऑल ऑफ यू गॉट दैट. इवन इफ यू इनकर रिपेयर्स और मेंटेनेंस, योर डेप्रिसिएशन एक्सपेंस इज गोइंग टू हैपन एंड हैपन, राइट. नाउ How do we arrive at the value of depreciation? कोई भी एसेट का डेप्रीसिएशन कैसे कैलकुलेट करना है, उसके लिए हमें उस एसेट की तीन चीजें पता होनी चाहिए. कौन सी तीन चीजें? ये तीन चीजें, कॉस्ट, लाइफ एंड स्क्रैप वैल्यू. आर यू लिसनिंग? तीन चीजें अगर आपको कोई एसेट की पता चल गई तो आप डिसाइड कर सकते हो कि उसका डेप्रीसिएशन कितना होना चाहिए अप्रोक्सीमेटली. फर्नीचर समझो, मैंने 1 लाख रुपीस का लिया, तो कैन आई से 1 लाख रुपीस इज द कॉस्ट ऑफ दैट फर्नीचर? हेलो, कॉस्ट का मतलब होता है हिस्टोरिकल कॉस्ट. क्या बोलते हैं इसको? हिस्टोरिकल कॉस्ट. हिस्टोरिकल कॉस्ट मींस व्हाट? ये 1 लाख के अंदर खाली ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ फर्नीचर नहीं है. आपको मालूम है, आप एंट्रीज करते हो बुक्स में, कोई एसेट खरीदा और उसपे जो भी एक्सपेंस होता है परचेज करते वक्त, व्हाट आर यू सपोज टू डू? ऐड अप टू द कॉस्ट ऑफ द एसेट. प्लीज पे अटेंशन, लुक एट द स्क्रीन. सो दिस 1 लाख रुपीज नॉट ओनली इंक्लूड्स द ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ एसेट. हाँ, इट इंक्लूड्स, समझो 90,000 का फर्नीचर है, 5,000 का ट्रांसपोर्ट है, 5,000 का इंस्टॉलेशन है, ये सब आ गया. 1 लाख रुपीज इज द हिस्टोरिकल कॉस्ट, का मतलब ओरिजिनल कॉस्ट प्लस ऑल द एक्सपेंसेस इनकर्ड ऑन दैट एसेट. इज दैट क्लियर?
हेलो, तो हिस्टोरिकल कॉस्ट पता होना चाहिए, 1 लाख का एसेट है। गर्गी प्लीज पे अटेंशन। लाइफ, समझो मैं बोलूं आपको फर्नीचर विल लास्ट फॉर 10 इयर्स, फर्नीचर विल लास्ट फॉर 10 इयर्स, तो दिस इज कॉल्ड एज द इकोनॉमिक लाइफ। इकोनॉमिक लाइफ का मतलब 10 साल के बाद ये भंगार हो जाएगा, 10 साल के बाद इसमें टर्माइट्स लग जाएगा, ये घिस जाएगा, नट बोल ढीले हो जाएंगे, वट एवर, स्क्रू ढीले हो जाएंगे, कलर निकल जाएगा, पेंट शाइन चली जाएगी, वट एवर इज द रीजन। सो लाइफ इज 10 इयर्स, दिस इज कॉल्ड एज द इकोनॉमिक लाइफ। देर इज समथिंग दैट इज कॉल्ड एज फिजिकल लाइफ। What is the difference between physical life and economic life? 10 साल के बाद furniture का economic life खत्म हो रहा है, मतलब मैं use कर नहीं पाऊंगा उसको। But क्या इसका मतलब यह कि वो invisible हो जाएगा? स्वाहा, it will be still there, right? अगर किसी को use करना है तो वो बैठने के लिए थोड़ा use भी कर सकता है, टूटा फूटा repair करके कुछ, तो जूना पुराना। तो physical life is मोर ओनली, वो 4-5 साल, 6 साल, 8 साल, 10 साल और भी चलेगा। वॉट वी आर कंसर्न इज नॉट फिजिकल लाइफ, वी आर कंसर्न विथ ओनली इकोनॉमिक लाइफ, वी आर कंसर्न विथ ओनली इकोनॉमिक लाइफ। आर यू ऑल अंडरस्टैंडिंग? हाँ, फॉर डेप्रिसिएशन वी विल टेक ओनली इकोनॉमिक लाइफ, बिकॉज फॉर अस वी विल बी यूजिंग फर्नीचर फॉर ओनली 10 इयर्स। बाकी खखड़दल पुराना फर्नीचर कोई बिजनेस में थोड़ी रखेगा, रखेगा क्या? एक 10 साल तक एक डिसेंट फर्नीचर आप रखोगे, उसके बाद खराब एकदम ही पुराना हो गया तो फिर निकाल दोगे ना उसको स्क्रैप में और नया फर्नीचर लेके आओ। और किसी को यूज करना ही है कोई पुराने दुकान में, शॉप में, झोपड़े में, किधर यूज करना है तो वो कर सकता है सेकेंड हैंड मार्केट में से लेके। सॉरी, बट वी वॉन्ट बी यूजिंग इट इन अवर बिजनेस, राइट? So we will remove that. So 10 years is the economic life. So when we talk about life in general, we remember this is economic life and not physical life. Okay, physical life will be always more. वो तो ज़्यादा चलते रहेगा. Economic life खत्म हो जाएगा आपका. उसके बाद use करने लायक नहीं है हमारे business के. पहले दो points समझ में आया आपको? किसी भी एसेट का मैं आपको बोलूं इस फर्नीचर पे कितना डेप्रिसिएशन चार्ज करूं, बताओ मुझे, अमाउंट ढूंढो, तो आप क्या बोलोगे? मुझे 3 आइटम्स का इंफॉर्मेशन चाहिए। कौन से 3 आइटम्स? नंबर 1 कॉस्ट, नंबर 2 लाइफ, एंड नंबर 3 स्क्रैप। व्हाट डू यू मीन बाय स्क्रैप वैल्यू? व्हाट डू यू मीन बाय स्क्रैप वैल्यू? When you sell it, the value after selling the asset when its economic life is over. So when its economic life is over and then you sell that asset and whatever bhangar value you get na, that is scrap. कुछ तो मिलेगा ना second hand market में बेचने जाओगे तो. तो समझो आपका 1 लाख का asset था, 10 साल use किया, bhangar में बेचा, आपको लगता है 10,000 मिलेगा. कितना मिलेगा? 10,000. Understood? अब let us calculate depreciation. How will you calculate depreciation per year? Very simple. देखो logically सोचो, asset कितने का था? 1 लाख का। 10 years के बाद 10,000 तो वापस मिल जाएगा मेरे को, टेंशन वाली बात नहीं है। तो घटा कितने से? Over the span of 10 years, the asset got reduced by what amount? Can you tell me? What was the reduction in the value of asset over 10 years? 90,000 rupees. Cost minus scrap. That was the reduction, right? Once again. Aaj laya 1 lakh ka. 10 saal baad 10 to mil jayega na bech ke haath mein. To kam kitne se hua? Overall 10 saal mein value kitne se kam hua asset? 90,000 se kam hua na? समझो स्क्रैप कुछ होता ही नहीं, 0 रुपीज होता स्क्रैप, 0,000, तो पूरा 1 लाख से डिक्रीज हो जाता वैल्यू ऑफ एसेट, यस और नो? इधर आई एम एक्सपेक्टिंग दैट हाँ 10,000 मिल जाएगा मेरे को, तो व्हाट इज द रिडक्शन इन द वैल्यू? 90,000। दैट 90,000 ओरिजिनल कॉस्ट माइनस स्क्रैप जो किया आपने, 90,000
1 lakh माइनस 10,000 90,000 इसको बोलते हैं डेप्रिशिएबल वैल्यू. इसको क्या बोलते हैं? डेप्रिशिएबल वैल्यू. दिस इज कॉल्ड एज डेप्रिशिएबल वैल्यू. योर एसेट गॉट डिक्रीज्ड बाय 90,000 रुपीज, दैट इज द डेप्रिशिएबल वैल्यू. तो ये 90,000 आपका लॉस हुआ ही है, डेफिनेटली हुआ है लॉस, क्योंकि एसेट का भाव कम हो गया 90,000 से. अभी सोच के बताओ, विल यू शो दैट 90,000 इन सिंगल ईयर प्रॉफिट एंड लॉस? विल यू शो दैट 90,000 एज वन ईयर्स एक्सपेंस? Or you will divide it over 10 years. What do you think? Divided over 10 years. Yes or no? एक साल में तो नहीं दिखाओगे ना? 10 साल तक चलेगा. Income 10 साल तक आएगी तो expense भी 10 साल तक. So original cost minus scrap upon life. That is the formula for depreciation. 1 lakh minus 10,000 upon 10, which is 90,000 upon 10, which is 10,000 rupees per 9,000 rupees per year. 9,000 rupees per year. That is my amount of depreciation. Did you understand? How to arrive at the amount of depreciation? No scrap value. Just a second. No scrap value then. So if your scrap value is nil, so just make it zero now over here. In the formula, you will make it zero. So if your scrap value is nil, what it will become now? 1 lakh minus 10, 1 lakh minus zero, scrap is zero, upon life is 10. So 1 lakh divided by 10, which is 10,000. In that case, your annual depreciation will be 10,000 rupees. Logic kya hai? Logic bada simple hai. आप स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एसेट देखो और एंडिंग पॉइंट ऑफ एसेट देखो. शुरू में कितने का था, एंड में कितना मिलेगा, उसके बीच का जो रिडक्शन है उसको आप डिस्ट्रीब्यूट कर दो इन योर प्रॉफिट लॉस एज एन एक्सपेंस. तो यहाँ पे स्टार्टिंग में 1 lakh है, एंड में 10 मिलेगा, तो 90,000 का डिफरेंस है. तो 90,000 को डिवाइड कर दो ओवर 10 ईयर्स, 9,999,999,999,000. दैट विल बी योर एनुअल खर्चा ऑफ डेप्रिसिएशन. सिंपल बात समझ आई? So three items you need to know about any asset. तो आप उसका depreciation ढूंढ सकते हो. मैं आपको खाली बोलूं cost. चलो cost. एक asset है 10 lakh का, इसको depreciate करो. क्या आप कर पाओगे खाली cost से? आप मेरे से क्या पूछोगे दूसरा question? What is the life? चलो scrap एक time ना भी दिया हो तो zero assume कर सकते हैं. But दो items तो चाहिए ही चाहिए ना, cost और life. कॉस्ट और लाइफ पता चल गया और स्क्रैप पता है, स्क्रैप नहीं दिया तो जीरो, विल गेट योर डेप्रिसिएशन. अच्छा अभी कॉस्ट तो आपको मालूम पड़ जाएगा क्या भाव पे आपने खरीदा है एसेट. लाइफ आपको कैसे मालूम पड़ेगा कितना चलेगा? हाउ विल यू कम टू नो अबाउट द लाइफ? व्हाट इज द लॉजिकल थिंग, कॉमन सेंसिकल थिंग टू डू? From the place from where we buy, or from the neighbors, or from the market, or from the other businesses, right? आप पहले वाले थोड़ी बंदे हो जो गाड़ी यूज कर रहे हैं, आप पहले बंदे थोड़ी हो गए जो एसी यूज कर रहे हैं या मशीन यूज कर रहे हैं. There are many many businesses who have done it before you, right? Yeah, many many businesses who are doing it right now. So
you can understand from their usage, you can understand from the market data, from the suppliers कि ये कितना चलने वाला है. तो ये तीनों आपके पास अवेलेबल होंगे. कॉस्ट होगा, लाइफ होगा, स्क्रैप होगा, आपको सिर्फ डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना है. कैसे करना है, क्वेश्चन समझ में आया आपको? ये कॉस्ट माइनस स्क्रैप अपॉन लाइफ, दैट इज द फॉर्मूला फॉर डेप्रिसिएशन. दैट इज द फॉर्मूला फॉर डेप्रिसिएशन. एंड व्हाट इज योर एनुअल डेप्रिसिएशन इन अवर एग्जाम्पल? व्हाट इज योर एनुअल डेप्रिसिएशन इन अवर एग्जाम्पल? 9,000 रुपीज. इज दैट क्लियर? हेलो, 9,000 रुपीज. ये जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया, इस फॉर्मूला को बोलते हैं, इस मेथड को बोलते हैं FIM. FIM का फुल फॉर्म होता है फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड. इसके और दो नाम हैं, ओरिजिनल कॉस्ट मेथड या फिर स्ट्रेट लाइन मेथड. इस मेथड को बोलते हैं फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड, ओरिजिनल कॉस्ट मेथड या स्ट्रेट लाइन मेथड. ओके, तो और कितने मेथड्स हैं सर? तो और 6-7 मेथड अलग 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 अलग, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द बिजनेस दे गो फॉर ओनली 2 मेथड्स, आइदर FIM जो मैंने बताया अभी, और एक होता है RBM. RBM इज रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड, वो हम लोग आगे लर्न करेंगे. चैप्टर में आपको 2 ही मेथड, फिक्स्ड इंस्टॉलेशन मेथड, फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड एंड रिड्यूसिंग बैलेंस. इसमें से ये जो मैंने आपको तरीका बताया, ये कौन से मेथड का तरीका है? Which method? Fixed installment method. Okay. अब मैं आपको बोलूं. हाँ बोलो. अभी आपका टोटल 10th का मार्क्स था 600 का टोटल था, ठीक है? उसमें से 600 में से आपको मिला समझो 400 मार्क्स. 400 मार्क्स यू स्कोर. ओके, 400 आउट ऑफ 600. सो इफ आई आस्क यू what is the rate, what is the percentage, what will you do? 400 upon 600 into 100. तो यहां पर आपको मैं बोलूं कि मेरा एसेट 1,00,000 रुपए का था इन अवर एग्जाम्पल, एंड हर साल मैं उसको 9,000 से डेप्रिशिएट कर रहा हूं. तो कैन यू टेल मी द परसेंटेज रेट ऑफ दिस डेप्रिसिएशन? 1,00,000 का एसेट है, आप इसको 9,000 से डेप्रिशिएट कर रहे हो एवरी ईयर. So what is the percentage rate of depreciation every year? What will you do? 9,000 upon 1,00,000 into 100, which comes to 9%. So abhi ye 9% ho gaya to easy ho gaya na kaam. Every year you do 9% of 1,00,000. 1,00,000 ka 9% kitna hota hai? 9,000. मिल गया ना आपको डेप्रिसिएशन. 1,00,000 का 9% 9,000, 1,00,000 का 9% 9,000. व्हाट वाज 1,00,000 सेकंड ईयर? सेकंड ईयर इट विल बी 1,00,000 माइनस 9,000. नो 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 नो, सी माय एनुअल डेप्रिसिएशन वाज 9,000 ओनली. तो 1,00,000 का एसेट था, फर्स्ट ईयर माइनस 9, सो आई गेट 91,000. सेकंड ईयर आल्सो माइनस 9, डेप्रिसिएशन अमाउंट इज सेम ओनली ना. Suppose second year we don't do 9% of 91,000. No, no. Then your depreciation amount will change. 91,000 का 9% करोगे तो अलग आंसर आएगा. यहाँ पे तो हमने को मिला ना every year 9,999 से depreciate करना है. तो ही वो 90 होएगा ना over 10 years. अगर आप change करते जाओगे तो वो 90,000 कैसे होगा? आपका total depreciation is 90,000. ये समझ में आया? 1,00,000 माइनस 10, टोटल रिडक्शन इन द वैल्यू इज 90,000. वो 90,000 आपने इक्वली डिवाइड कर दिया, इक्वली डिवाइड कर दिया 9,999,999. सो 9,000 पर ईयर इज डेप्री. सो व्हाट इज द रेट ऑफ डेप्री? 9,000 अपॉन 1,00,000, दैट इज 9%. ये 9% किसका है? किसका 9% लोगे आप? किसका 9% लेने का? 1,00,000 इसीलिए इसका नाम ओरिजिनल कॉस्ट मेथड.
फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड एंड ओरिजिनल कॉस्ट मेथड आर वन एंड द सेम. ओरिजिनल कॉस्ट मतलब आप 9% ऑफ 1 लाख ही लेते हो एवरी ईयर, रेड्यूस्ड वैल्यू पे नहीं लेते. वो रेड्यूस्ड वाला इज द दूसरा मेथड आरबीएम, वो हम लोग लर्न करेंगे आगे. इस मेथड में आप क्या करोगे, हर साल इक्वल डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे 99999. तो एवरी ईयर यू विल टेक 9% ऑफ 1 लाख. पहले साल भी 9% ऑफ 1 लाख 9000, सेकेंड ईयर भी 9% ऑफ 1 लाख 9000, थर्ड ईयर भी 9% ऑफ 1 लाख 9000, फोर्थ ईयर भी 9% ऑफ 1 लाख 9000. क्वेश्चन समझ में आ रहा है? तो हर साल 1 लाख का 9% ओरिजिनल कॉस्ट, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड ओरिजिनल कॉस्ट मेथड. नाउ व्हाई इट इज कॉल्ड अ स्ट्रेट लाइन मेथड, लेट्स अंडरस्टैंड दैट व्हाई इट इज कॉल्ड अ स्ट्रेट लाइन मेथड. यू नो दिस ग्राफ, किया है आपने ग्राफ, प्लॉटिंग ऑफ ग्राफ एक्स एक्सिस वाई एक्सिस. इफ आई टेक टाइम ऑन द एक्स एक्सिस एंड डेप्रिसिएशन अमाउंट ऑन द वाई एक्सिस, these are time, year 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 साल की लाइफ है. मुझे बताओ फर्स्ट ईयर का डेप्रिसिएशन कितना है अपना, what is the depreciation of first year? 9,000, this is 1,000, this is 3,000, this is 5,000, this is 9,000, this is 11,000. फर्स्ट ईयर का डेप्रिसिएशन ऐसा आएगा इधर. what is second year का depreciation? स्ट्रेट लाइन मिला, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज स्ट्रेट लाइन मेथड. दिस इज कॉल्ड एज स्ट्रेट लाइन मेथड. सब मेथड एक ही है, नाम अलग अलग है, एक ही मेथड है वो. फिक्स्ड इंस्टॉलेशन मेथड, SLM, FIM, OCM. ओरिजिनल कॉस्ट मेथड बोलो, फिक्स्ड इंस्टॉलेशन मेथड बोलो, स्ट्रेट लाइन मेथड बोलो. व्हाट इज द पेक्युलैरिटी ऑफ दिस मेथड, यू चार्ज डेप्रिसिएशन इक्वली ओवर द लाइफ. हर साल आप इक्वली चार्ज करते हो, एवरी ईयर 99999. डू यू चार्ज इट डिफरेंटली, एक साल 9, दूसरे साल 8, तीसरे साल 7, फिर 6, 5, ऐसा नहीं करते. एवरी ईयर इक्वली चार्ज करते हो, यस और नो? एंड परसेंटेज ऑफ डेप्री, कैसे ढूंढा परसेंटेज ऑफ डेप्रिसिएशन, डिड यू अंडरस्टैंड? डेप्रिसिएशन अमाउंट अपॉन ओरिजिनल कॉस्ट इन 200, एंड हर साल वो परसेंटेज किस पे लोगे, ओरिजिनल कॉस्ट पे ही लोगे. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड ओरिजिनल कॉस्ट मेथड, एंड व्हाई इट इज कॉल्ड स्ट्रेट लाइन मेथड, डिड यू अंडरस्टैंड? हर साल डेप्रिसिएशन अमाउंट इज सेम, सो इट विल फॉर्म अ स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस. गॉट इट? दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड स्ट्रेट लाइन. दैट इज योर फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड. प्रैक्टिकल बिजनेस में मेजॉरिटी ऑफ द बिजनेस यूज स्ट्रेट लाइन मेथड, और एक यूज करते हैं रेड्यूसिंग बैलेंस मेथड. ओके, तो 50-60% ऑफ द बिजनेस यूज स्ट्रेट लाइन, सम बिजनेस यूज रेड्यूसिंग बैलेंस मेथड. वो कैसे अलग है रेड्यूसिंग बैलेंस, क्या अलग है उसमें, क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज है दोनों मेथड का, विल लर्न इट इन द नेक्स्ट लेक्चर. आज के लिए इतना काफी है, इतना रिवाइज करना है आपको, फॉर्मूले तक मैंने कंप्लीट किया हुआ है. ठीक है, प्रिपेयर फॉर द टेस्ट. ट्यूजडे वी आर मीटिंग फॉर टेस्ट, ऑनलाइन ही है, ऑफलाइन नहीं है, क्लास में मत पहुंच जाना. ठीक है, और 7:45 to 8:45 इज योर टाइम, एंड 9:15 to 5:00. Okay, doubts at the record. Bye. Bye. Bye.